हमने लॉ ऑफ मास एक्शन का डेफिनेशन सीखा भी। लॉ ऑफ मास एक्शन का स्टेटमेंट क्या सीखा अनन्य? द रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द प्रोडक्ट ऑफ द एक्टिव मासेस ऑफ द रिएक्टिंग स्पीशीज रेज्ड टू द पावर्स और एक्सपोनेंट्स ऑफ द स्टोइकोमेट्रिक द स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट। सो व्हाट इज रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन लाइक? रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन विल बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कंसंट्रेशन ऑफ ए रेस पर ए कंसंट्रेशन ऑफ बी रेस पर बी। इज दैट फाइन? So this further implies rate of forward reaction is something which is equal to some constant of proportionality AA and BB. Is that okay? Call this equation number one. What is KF? KF is a constant of proportionality known as forward rate constant. Everybody write it first. So rate of forward reaction is equal to some constant of proportionality, which is Kf, forward rate constant, A raised to the power A, concentration of A raised power A, multiplied by concentration of B raised power B. Similarly, if we talk about rate of backward reaction, that would be directly proportional to concentration of C raised power C, concentration of D raised to the power D, which eventually converts or gets transformed to rate of backward reaction is equal to Kb, and C raised to the power C and D raised to the power D. Is that fine? Can we call this equation number two? Could you tell me at chemical equilibrium, are these two rates of reaction RF and RB are exactly the same? Yes, sir. What, by the way, is KB out here? KB kya hai yahan pe? KB is that is a backward rate constant. Very good. That is a backward rate constant. So we understand RF is equal to RB means what? Can I say KF upon KB is equal to CCDD raised to the power D raised power D divided by AA and BB? Can we say something like this? Yes, no. If RF is equal to RB, can I say something like this? Yes. Yes, sir. This ratio is known as equilibrium constant K. So we have defined the term equilibrium constant K, which is equal to concentration of product upon concentration of reactant. So K is concentration of C raised to the power C, concentration of D raised to the power D divided by concentration of A raised to the power A and concentration of B raised to the power B. The only point of importance is all these concentrations are equilibrium concentrations. Excuse me, sir. Sir, could you once again please explain about active masses? I didn't understand. Active mass is concentration. Nothing to explain. तुम अभी इतना ही समझो. Active mass concentration को बोलते हैं. अभी जब chapter एक पर दोबारा पीछे से लेके चलूँगा तब पूछना. और तुमको active mass पढ़ना ही नहीं बेटा. अनिका पूछ रही है ना? Yes sir. तो जहाँ active mass है वहाँ तुम concentration पढ़ो. Leave active mass. Okay sir. Okay. So read it as concentration. That's it. So K is equal to C raised power C at equilibrium, D raised power D at equilibrium. They're all equilibrium concentrations. Now, एक छोटा सा example देखेंगे हम लोग. कितने बच्चों को Haber's process का idea है? Haber's process, you understand? Haber's process समझते हैं आप? And 2 plus 3 moles of hydrogen giving rise to 2 moles of ammonia. This is an example of Haber's process. Synthesis of ammonia is Haber's process. Dhyan rakhenge iska. Theek hai? Initial concentration liya hua hai iska. Dikhayenge sab log apne notebook mein.
अनन्या मेरी आवाज आ रही है? यस सर। इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन ले लो, इसका ले लो 5 मोलर, इसका ले लो 3 मोलर, इसका 3.5 मोलर। कुछ प्रोडक्ट पहले से मौजूद है, ऐसा मान के चल रहे हैं हम लोग। नाउ कंसंट्रेशन एट इक्विलिब्रियम, कुछ समय के बाद जब इक्विलिब्रियम अचीव हो गया, कंसंट्रेशन एट इक्विलिब्रियम ऑब्जर्व किया गया, ये आया तुम्हारे पास घटने के बाद, ये आ गया 1.2 मोलर, ये आ गया घट के 1.5 मोलर, और ये बढ़ के हो गया 5 मोलर। देखेंगे ऐसा एनी आर्बिट्री हाइपोथेटिकल वैल्यू लिया हम लोगों ने। सो एक्सप्रेशन ऑफ के कौन सा बच्चा मुझे बताएगा क्या लिखेंगे? कैन वी राइट एक्सप्रेशन ऑफ के फॉर दिस रिएक्शन? इस रिएक्शन के लिए के का एक्सप्रेशन क्या लिखना चाहिए? तो 5 to the power 2। सो दिस इज अमोनिया का कंसंट्रेशन होल स्क्वायर्ड, इक्विलिब्रियम कंसंट्रेशन डिवाइडेड बाय नाइट्रोजन गैस का कंसंट्रेशन, इक्विलिब्रियम कंसंट्रेशन हाइड्रोजन गैस का कंसंट्रेशन रेस टू द पावर 3 इक्विलिब्रियम कंसंट्रेशन। यस नो? यस सर। लिखेंगे सब लोग अपने नोटबुक में। अमोनिया का कंसंट्रेशन क्या है इक्विलिब्रियम पे? 5 मोलर। सो 5 होल स्क्वायर्ड divided by what? 1.5 multiplied by 1.5 raised to the power 3. Yes, no? Yes, sir. This is equilibrium constant. Is it okay? Yes, sir. Yes. Quickly, कोई बच्चा मुझे बता देगा यूनिट क्या? अच्छा यूनिट अंदर लिव यूनिट पर। तो दिस इज के का वैल्यू, समझ में आ रही बात सब लोगों के? यू टेल मी अमोनिया का कुछ कंसंट्रेशन इनिशियली भी तो था यहाँ पे, कितना था कंसंट्रेशन इनिशियली? 3.5 कुछ नाइट्रोजन का कंसंट्रेशन था इनिशियली या नॉन इक्विलिब्रियम कंडीशन पे 5 और हाइड्रोजन का कंसंट्रेशन था, इसका होल स्क्वायर कर दो 5 raised to the power 1 कर लो, हाइड्रोजन 3 मोलर इसका होल क्यूब कर लें। ये किन कंसंट्रेशंस का रेशियो है? आर दे इक्विलिब्रियम और नॉन इक्विलिब्रियम? नॉन इक्विलिब्रियम कंसंट्रेशन के रेशियो का एक नया नाम होता है, उसको हम लोग बोलते हैं रिएक्शन क्वोशेंट क्यू। लिखेंगे ऐसा, क्यू इज अ पैरेलल कंसेप्ट टू के, ओनली थिंग इज दिस इज एट नॉन इक्विलिब्रियम, के इज एट इक्विलिब्रियम। लिखेंगे इस बात को, रिएक्शन क्वोशेंट बोलते हैं इसको। रिएक्शन कोशेंट इज अ रेशियो ऑफ कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट एंड रिएक्टेंट्स एट ऑल नॉन इक्विलिब्रियम कंडीशंस। लिख लिया आपने? Yes, sir. So what is reaction quotient Q? Any child? Reaction quotient Q क्या होता है? Quickly answer करना है। Any child का मतलब no child नहीं होता है। I hope you understand. तुम यही मतलब समझ। If I ask any child, you understand no child. Sir, it is the concentration of the products raised to the coefficient, stoichiometric coefficients upon upon the reactants. Concentration of reactants raised to their stoichiometric coefficients at all. And it can happen at non-equilibrium, at all non-equilibrium. Wonderful. So we can safely say Q at equilibrium, can it be called equilibrium constant K? Ek aur option bol sakte hain kya? Yes, sir. So, लिखेंगे इस बात को, this is important. Reaction quotient at equilibrium is labeled as equilibrium constant K. एक ही बात है. So, एक और definition equilibrium constant K का. लिख लिया आपने इसको? Yes, sir. Okay. Next point is that equilibrium constant K
is of two types, Kp and Kc, which is sizably important to you. ये एक FAQ topic है, ये directly question आता है exam में prove करने के लिए. So K is termed as Kp when active masses are expressed in units of pressure ke unit mein express kara. Main tumhe ye sara kuch samjhaunga question ke zariye, pehle bhi likh lo. And then k is termed as kc when active masses are expressed in units of or in terms of molarity, molar concentration. Definition. So may I write Kp is equal to partial pressure of C raised to the power C multiplied by partial pressure of D raised to the power D divided by partial pressure of A raised to the power A and partial pressure of B raised to the power B. Kp ka definition ho gaya. Next equation, call this equation number one. Similarly, Kc will be a ratio of molar concentration of C raised power C, molar concentration of D raised to the power D, molar concentration of A raised to the power A, molar concentration of B raised to the power B. Next point, call this equation number two, one and two. So Kp and Kc, Kp kya hota hai? Ananya. So it is the active mass when expressed in terms of pressure. No. What is Kp? फिर से क्वेश्चन सुनो पर ढंग से. Kp क्या होता है? Kp is a type of equilibrium constant when active masses are expressed in the denomination of partial pressure. Right? Yes, sir. Kp is a type of equilibrium constant when active masses are expressed in the units of partial pressure. Okay. And then what is Kc? It is the equilibrium constant which is expressed. It is when the active mass is expressed in terms of the molarity or the molarity or molar concentration. So we sizably we understand this. That next point में आ रहे हैं हम लोग. ये आपने लिख लिया. Next point में आ रहे हैं. हमें ये बात पता होती है PV जो है वो NRT के बराबर होता है. Yes. This is known as perfect gas or ideal gas equation. Does this imply P is equal to N by VRT? Yes, sir. N by V is concentration. Can we say P is equal to CRT? Yes, sir. CRT. Quickly दिखाइए नोटबुक में अपना. दिख गया आपको ये? चेंज करूं इसको? Yes, sir. Now आपने प्रूफ किया P is equal to CRT. प्रूफ किया ना पीछे वाला शीट पे. Can I say PA is equal to CRT? PB is equal to CBRT? PC is equal to CCRT? You understand the language? Partial pressure of D is equal to concentration of DRT. Can we say? अभी पीछे derive किया, we can say something like this. बोल सकते हैं ऐसा? Yes, sir. So what is KP? KP क्या लिखा था आपने? एक बार rewrite करें. Rewind.
partial pressure of C raised to the power C, partial pressure of D raised to the power D, partial pressure of A raised to the power A, partial pressure of B raised to the power B. Can I say partial pressure of C is equal to what? This is equal to concentration of C RT raised to the power C, concentration of D RT raised to the power D, concentration of A RT raised to the power A, concentration of B RT raised to the power B. Yes, no? Yes, sir. दिख रहा है सब लोगों को? क्विकली इतनी बात लिखा देखिए, कुछ चीजें कॉमन बाहर निकलती दिख रही हैं आपको? आरटी बाहर निकल रहा है, शाबाश, वंडरफुल। तो अंदर क्या बचा रह गया? कंसंट्रेशन ऑफ सी रेस पर सी, कंसंट्रेशन ऑफ डी रेस टू द पावर डी, कंसंट्रेशन ऑफ ए रेस टू द पावर ए, कंसंट्रेशन ऑफ बी रेस टू द पावर बी, एंड आरटी इज टेकन आउट एज कॉमन। आरटी रेस टू द पावर क्या लिखेंगे? मैं वेट कर रहा हूं तुम्हारा। विल दैट बी सी प्लस बी माइनस ए प्लस बी? यस राइट। तुमने इस टर्म का कुछ नया नाम सीखा था क्या पीछे? इसको क्या बोलते हैं? केसी। इसको केसी बोलते हैं ना? दिस इज केसी, ठीक है? केसी, और इसको तो वही बोल देंगे आरटी। इसको डेल्टा एन बोलते हैं बेटा। डेल्टा एन इज सी प्लस डी माइनस ए प्लस बी, लिख लेंगे। ये किसके बराबर हो गया? केपी के बराबर हो गया। आर द सेम? केपी इज इक्वल टू केसी आरटी डेल्टा एन। यस। मैं यहां कुछ लिखता हूं टॉप पे, प्रूव दैट केपी इज इक्वल टू के सी आर टी डेल्टा एन। ये तुम्हारे स्कूल के एग्जाम का एफएक्यू है, 3 marker। डू यू अंडरस्टैंड द क्वेश्चन? क्वेश्चन तुम्हारे समझ में आ रहा है? यस सर। क्या हमने इस क्वेश्चन का सोल्यूशन करना सीख लिया क्लास में? यस सर। केपी इज इक्वल टू के सी आर टी डेल्टा एन इज एन एफएक्यू। लिखिए इस बात को। अनन्या एक बार समराइज करो, क्या फॉर्मूला निकालना सीखा हम लोगों ने? सर सर वी एक्चुअली ट्राइड टू प्रूव, व्हाट वाज द क्वेश्चन? यस सर, वी ट्राइड टू प्रूव दैट केपी इज इक्वल टू केसी इनटू आरटी रेस्ट टू द पावर डेल्टा एन। एक मिनट होल्ड करेंगे। केपी क्या है? हम केपी इज द रिएक्शन इज इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। It is an equilibrium constant when the concentration is expressed in terms of pressures, and Kc is the constant when it is expressed in terms of the molar concentration or the molarity. Right. What is delta n? Delta n is C plus D minus A plus B. So number of moles of product mass, number of moles of reactant. Yes, sir. Okay. What is R? So the universal gas constant. What is value of R? 8.313. R is equal to 8.314 joule per Kelvin per mole. ठीक है? Yes. Okay. So. So then. हाँ बोलो. So we can write P as N by V RT, and N by V is nothing but the concentration. So concentration RT is equal to P. Mm-hmm. Then we wrote down P A is equal to CA into RT, and similarly we wrote it down for B, C, and D as well. Mm-hmm. So then we have P is equal to a partial pressure of C to the power C, that is its stoichiometric coefficient, into P D to the power D, then divided by P A to the power L small a, and then P B to the power small b. Mm-hmm. Then we substitute values of P A, P B, and
PC and PD in terms of CR. And then you know that concentration of C to the power C into concentration of power D divided by concentration of A to the power A into concentration of the power B is nothing but KC. Mm-hmm. Put the value, we get KP is equal to KC into RT raised to the power delta N. Right. Heber's process wale reaction ko main dobara likh raha hu. N2 plus 3H2 giving rise to 2 moles of ammonia at 27 degree centigrade. Ye reaction ho raha hai. Iske KP ka value diya gaya hai. X. Can any child tell me iska unit kya hona chahiye? Leave it. Chodo isko pehle. तो मुझे बताओ इसके केपी का एक्सप्रेशन क्या होगा? नहीं बेटा, केपी का यूनिट क्या होगा? केपी का, इसके केपी का एक्सप्रेशन क्या लिखेंगे पहले बताओ? Will that be partial pressure of ammonia का whole squared divided by partial pressure of nitrogen divided by partial pressure of hydrogen का whole cube? लिखे ऐसा? Yes sir. Pressure is atmosphere का square divided by atmosphere into atmosphere का whole cube. Right, ये सही है? Yes sir. Will it be atmosphere raised to the power minus 2? Yes sir. Yes sir. No, back to Anika. Why you said it is a unitless quantity, Anika? Sir, I thought it was a ratio, so. So but ratio. Now I'm... Oh, okay. So, and what about KC? हाँ बोलो बच्चा. So this stoichiometric coefficient अलग होगा तो अलग unit आ जाएगा फिर. हाँ अच्छा, अलग अलग आ जाएगा. ये सिर्फ इस रिएक्शन के लिए. दीज यूनिट्स आर मेंट फॉर दिस रिएक्शन ओनली. केसी के बारे में बात करें, केसी इज मोलैरिटी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय मोलैरिटी इनटू मोलैरिटी रेज़ टू द पावर 3. सो व्हाट इज द यूनिट ऑफ केसी एज अ मैटर ऑफ फैक्ट? मोलैरिटी टू द पावर -2. वी अंडरस्टैंड नाउ? सो नाउ बैक टू दिस क्वेश्चन, वापस आ जाओ. मैं डायरेक्टली क्वेश्चन लिख रहा था तुम्हारे लिए, पहले मैंने यूनिट समझा दिया. तो केपी का वैल्यू दिया हुआ है एक्स एटमोसफेयर इनवर्स टू. सो केसी का वैल्यू हो जाएगा डॉट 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 फिल इन द ब्लैंक्स क्विकली. कौन सा बच्चा आंसर कर रहा कौन सा बच्चा क्विकली आंसर कर रहा है? So x upon 2494. अभी देख रहे हो बच्चा, KP is equal to क्या होता है? KC. R का वैल्यू 8.314. टेम्परेचर 300 केल्विन रेस टू द पावर माइनस 2 हो जाएगा. डेल्टा n का वैल्यू कितना है यहाँ पे? इस रिएक्शन के लिए डेल्टा n का वैल्यू कितना है? 2 माइनस 1 प्लस 3 है. Yes, sir. Yes, sir. So will that be -2? Yes, sir. Yes. So can we say KP is equal to KC RT raised to the power -2? Yes, sir. KP ka value kya diya hua? X diya hua? Yes, sir. KP is equal to X. And this divided by what? 8.314 into 300 raised to the power -2. And this is equal to KC. बस ये तो करना है. Yes. बस यही करना, ये करके तुम देख लो. अब तुमको इसको इससे मल्टीप्लाई करके इसको ऊपर ले जाओगे तो क्या लिखेंगे हम लोग? X मल्टीप्लाइड बाय 8.314 इनटू 300 का होल स्क्वायर हो जाएगा ना ऊपर जाने पे. Yes sir. इसी को लो KC, that's it. बस ये करना, ये कर ली. Don't go into numerical value right now. मेरी बात तुम्हारे समझ में आ रही है? Yes, sir. अजीब टाइप के बच्चे मेरे समझ में नहीं आता ना. हाँ बोलता है ना बोलता है.
मैं किससे बात करूं, आई एम टॉकिंग टू व्हाइट बोर्ड और व्हाट, आई डू नॉट अंडरस्टैंड. दिख रहा है ये सब लोगों को? यस सर. अभी आप मुझे एक बात ये बताइए, H2 प्लस I2 गिविंग राइज टू 2HI, इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एन का वैल्यू कितना है? डेल्टा एन का वैल्यू कितना है इसके लिए? जीरो. सो स्टेटमेंट वन डेल्टा एन इज इक्वल टू जीरो. स्टेटमेंट टू दिया हुआ है ऐसी रिएक्शन के बारे में, केपी अपॉन केसी इज इक्वल टू 1. सो कोड से तुम्हारे पास कोड ए है, 1 and 2 आर करेक्ट स्टेटमेंट. करेक्ट स्टेटमेंट्स एंड स्टेटमेंट 2 एक्सप्लेन्स स्टेटमेंट 1. अभी लिखना कुछ भी नहीं, स्टेटमेंट 1. कोड बी है, 1 and 2 आर करेक्ट स्टेटमेंट्स. स्टेटमेंट 2 डज नॉट एक्सप्लेन स्टेटमेंट 1. कोड सी है, 1 is right, 2 is wrong. कोड डी है, 1 is wrong, 2 is right. ए बी सी डी, विच इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन? बी. नो सी द पॉइंट इज डेल्टा एन का वैल्यू जीरो, क्या ये सही है? यस सर. तो केपी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बेटा? केपी इज इक्वल टू केसी आर टी रेस पावर जीरो हो जाएगा. यस सर. एनीथिंग रेस पावर जीरो इज 1. 1. सो केपी इज इक्वल टू केसी हो गया, तो केपी अपॉन केसी 1 हो जाएगा ना? यस सर. सो ये भी सही है और ये भी सही है. Yes, sir. But 2 is never explaining statement 1. 2 is an independent statement. 2 is an outcome of statement 1. ये भी नहीं बोल सकते, दोनों अलग अलग बातें. Yes, sir. So what is the correct answer? B. S2 does not explain. लिख लेंगे. ये explain तो कहीं और से हो रहा है, यहाँ से explain नहीं हो रहा. लिख लेंगे. समझ आ रही है बात आपके? Yes. Yes, sir. लिख लिया सारे बच्चों ने? Yes, sir. थोड़ा सा आगे और बढ़ जाएं? Yes, sir. Next is characteristics. अभी का है क्लास में? अभी का? Yes, sir. Characteristics of K. बेटा आप ध्यान से सुनोगे, तुमसे क्वेश्चन पूछूंगा मैं. ए गिविंग राइज टू बी, इस रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के है. 2A गिविंग राइज टू 2B, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के प्राइम है. के प्राइम इज इक्वल टू डॉट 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 के. क्या रिलेशन है दोनों के बीच में अभी का? जल्दी जल्दी बोलें क्विकली. So that A is equal to 2A. फिर से बोलो, क्या बोला तुमने? A is equal to 2A, B is equal to 2B. क्योंकि सब equal है एक दूसरे से. So now what will you fill in the blank here? मुझे blank के बारे में बताओ, इसमें क्या fill करें? What is there to be filled in the box? So 1. शशि सारे क्वेश्चन का आंसर नहीं करते बच्चे, लेट अदर्स आल्सो आंसर. ठीक है, तो क्या फिल करेंगे इस ब्लैंक? हाँ, क्या फिल करेंगे इस ब्लैंक में अभी का? 1. ओके, वाई 1 जस्टिफाई. मुझे बताओ के का वैल्यू क्या हो जाएगा इस इक्विलिब्रियम के लिए? के का वैल्यू क्या आ रहा है? B अपॉन A आ रहा है यहाँ से? Yes.
और सेकंड वाले इक्विलिब्रियम के लिए k डैश का वैल्यू क्या आ रहा है, बी का होल स्क्वायर अपॉन ए का होल स्क्वायर आ रहा है ऐसा? यस यस, तो दिस इज वर्चुअली व्हाट, बी अपॉन ए के कंसंट्रेशन का होल स्क्वायर आ रहा ना ये? यस, तो क्या ये k का होल स्क्वायर आ गया? यस सर। तो k डैश इज इक्वल टू डॉट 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 k, तो यहाँ क्या फिल करेंगे, k फिल कर देंगे ना यहाँ पे? यस सर। k स्क्वायर? यस सर। तो हमने क्या सीखा, जब किसी रिएक्शन को किसी कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो कोएफिशिएंट नए वाले इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का पावर बन जाता है, k स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाता है। समझ में आ रही बात ये? पहले इतनी ही बात लिखो, मैं उसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। शो दिस, मैं भी एक्सप्लेन करता हूँ अभी। अगर a गिविंग राइज टू b का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट k है, तो 2a गिविंग राइज टू 2b का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हो जाएगा, दिस विल बी इक्वल टू k स्क्वायर, लिखेंगे ऐसा। लिख लिया आपने? यस सर। सो द पॉइंट इज ए गिविंग राइज टू बी, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट अगर के है तो 2a गिविंग राइज टू 2b, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के स्क्वायर हो जाएगा। बी एग्री? Yes sir. Yes sir. 3a giving rise to 3b, equilibrium constant क्या हो जाएगा? KQ. 4a giving rise to 4b, equilibrium constant क्या हो जाएगा? K to the power 4. Na giving rise to nb, general. K raised to the power n. N. किसी भी equilibrium reaction को किसी coefficient से multiply करते हैं तो उसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट इनिशियल इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का रेस टू द पावर एन हो जाता है। समझ में आ रही मेरी बात? यस। नंबर टू, ए गिविंग राइज टू बी, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट बी, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के दिया हुआ है, बी गिविंग राइज टू ए, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होगा प्रभात? So can I? Oh yes. K inverse. So will that be 1 by K? Yes. Yes. So if we do our inverse of a chemical reaction, the equilibrium constant is mathematical reciprocal of the initial equilibrium constant. Point number 3. A giving rise to B. Iska equilibrium constant K hai. इस रिएक्शन को तुमने तीन चार हिस्से में डिवाइड कर दिया, से ए गिविंग राइज टू सी, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट इज के वन, सी गिविंग राइज टू डी, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट इज के टू, डी गिविंग राइज टू, डी गिविंग राइज टू बी, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट इज के थ्री। इन तीनों का सम क्या हो रहा है, डी डी कैंसिल हो गया, सी सी कैंसिल हो गया, ए गिविंग राइज टू बी हो गया ना फिर से ये? यस सर। तो जो बड़े रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है और जो इंडिविजुअल रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, इनमें एक रिलेशन होता है, के इज इक्वल टू प्रोडक्ट ऑफ इंडिविजुअल इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, के इज इक्वल टू के वन के टू के थ्री सो ऑन सो फोर्थ, लिखेंगे।
लिख लिया सारे बच्चों ने ये? यस सर। एक लास्ट कैरेक्टरिस्टिक है वो ये लिखो, फोर्थ पॉइंट, के इज नॉट डिपेंडेंट अपॉन नंबर ऑफ मोल्स, इसके ऊपर डिपेंड नहीं करता, वॉल्यूम के ऊपर डिपेंड नहीं करता, प्रेशर के ऊपर डिपेंड नहीं करता, कैटलिस्ट के ऊपर डिपेंड नहीं करता, कंसंट्रेशन के ऊपर डिपेंड नहीं करता, के इज ओनली एंड ओनली अ फंक्शन ऑफ टेम्परेचर, सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करता है। लिखेंगे एनसीईआरटी में इतना ही लिखा हुआ है, मैं अब एक लाइन एनसीईआरटी से ऊपर जाऊंगा। इक्विलिब्रियम कांस्टेंट Kp इज इक्वल टू ए ई माइनस ऑफ डेल्टा एच अपॉन आरटी, लिखेंगे ऐसा। इसको बोलते हैं क्लॉजियस क्लैपेरॉन इक्वेशन, क्या बोलते हैं इसको, क्लॉजियस क्लैपेरॉन इक्वेशन। ध्यान से सुनोगे मेरी बात को, दो मिनट कंसंट्रेशन दो, यहाँ पे दो मिनट क्लास बची है, उसके बाद बात करेंगे। रिज्वाइन करना है अभी, रिज्वाइन करते करते तुमको 7:45 हो जाएगा, रिज्वाइन करें या क्लास यहीं खत्म कर दूं? कुछ नहीं बोल रहा, क्लास यहीं खत्म कर दो ना, 7:45 हो जाएगा, चलो रिकॉर्डिंग रिट्रीव करते करते यहीं समाप्त करता हूँ, तुम अपना बैठ के रिवाइज करना फिर अगले। सो इफ वी इंक्रीज टेम्परेचर डेल्टा एच बाई आर टी के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, विल इट इंक्रीज और डिक्रीज, लॉ ऑफ मैथमेटिक्स डिक्रीज कर जाएगा? Yes, so it will decrease. What about minus delta H by RT? Increase or decrease? Increase कर जाएगा ये? Yes, sir. What about E minus delta H by RT? Increase कर जाएगा ये? Yes, sir. What about KP? Increase कर जाएगा ये? Yes, sir. Temperature के बढ़ाने से equilibrium constant क्यों बढ़ता है? हम लोगों ने mathematically prove कर दिया। This is true when delta H is positive. जब एंडोथर्मिक रिएक्शन है तो, अगर डेल्टा एच नेगेटिव होगा तो टेम्परेचर के बढ़ाने से इक्विलिब्रियम कांस्टेंट घट भी सकता है। सो दोनों स्टेटमेंट लिख लें क्विकली। सो दिस इज द लास्ट स्टेटमेंट फॉर टुडे, तुम एक बार लिख लो और इसको दोबारा एक्सप्लेन करूंगा अगली क्लास में। इतनी बात लिख के क्लास समाप्त कर लेंगे हम लोग, बिकॉज इट इज अराउंड 7:35, रिट्रीव करने में 10 मिनट और 7:45 हो जाएगा, उसके फिर क्लास में आने का मतलब नहीं। एक्सक्यूज मी सर। हां बच्चों, So can I rejoin after 7:45 because I have some doubts? Okay, आ जाओ। तो फिर सबको बुलाओ। Sir, even I have NCERT doubts of thermodynamics. फिर सारे आ जाओ। Everybody come then. Let me talk to you. क्विकली लिख लेना इसको।